नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल टेक्निकल हेल्प में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके सामने अनबॉक्स करूंगा ओप्पो F5 जो कि अभी कल ही इंडिया में लॉन्च हुआ है और वीडियो में इसके फीचर्स के बारे में आपको बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों शुरू करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबा दें। तो चलिए दोस्तों वीडियो में चलते हैं। तो दोस्तों ये रहा हमारा फ़ोन ओप्पो F5। दोस्तों फीचर्स बताने से पहले मैं आपको इसकी प्राइस बता देता हूँ। दोस्तों जो इसकी प्राइस है वो लगभग 20,000 रुपये इसकी प्राइस दी हुई है। और दोस्तों फ़ोन के फीचर्स मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों फ़ोन को पहले बॉक्स पे देख लेते हैं क्या क्या लिखा हुआ है। दोस्तों ये ओप्पो का बॉक्स है, इसके पीछे इसकी फीचर्स लिखी हुई है, कुछ मेन फीचर्स इसमें दिए हुए हैं। चलिए दोस्तों फीचर्स के बारे में हम बात करते हैं कुछ। तो दोस्तों इसमें 4 GB रैम दिया हुआ है, 32 GB इंटरनल दिया हुआ है। दोस्तों ये फुल स्क्रीन 6.0 HD दिया हुआ है। और दोस्तों इसमें फेस अनलॉक भी दिया है, यानी कि अपने फेस से आप इस फ़ोन को अनलॉक कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों आगे देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या क्या दिया हुआ है। वो बॉक्स को हम ओपन करते हैं। दोस्तों ये बॉक्स में सबसे पहले ऊपर सिम इजेक्टर टूल दिया हुआ है। उसके अंदर फिर देखते हैं क्या है इसके अंदर। वारंटी पेपर शायद है। दोस्तों ये फ़ोन का पेपर है जिसके बारे में आप फ़ोन के बारे में आप इसमें जान सकते हो। दोस्तों यहाँ पे डाटा केबल दिया हुआ है और ये जो है हेड चार्जर दिया हुआ है जिसकी साइज़ काफ़ी अच्छी है और ओरिजिनल चार्जर ओप्पो का। और दोस्तों इसमें हेडफोन भी आपको साथ में दिया गया है। तो चलिए दोस्तों हम कुछ फ़ोन के लुक को देख लेते हैं, फ़ोन का लुक कैसा है। दोस्तों इसकी वॉलपेपर तो वही सेम दी हुई है जो सारे ओप्पो के फ़ोन की थी, और इसमें शायद थीम्स भी वही दिए हुए हैं। तो दोस्तों इसमें 6 इंच की HD डिस्प्ले दी हुई है और इसकी कैमरा क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। जी हाँ दोस्तों, आप कैमरा क्वालिटी देख सकते हो। ये फ्रंट कैमरा की फ़ोटो है, ये फ़ोन में इनबिल्ट दी हुई है। तो दोस्तों इसके फ़ोन के लुक के बारे में बात करते हैं तो फ़ोन देखने में काफ़ी अच्छा पतला है और पीछे गोल्ड कलर का फ़ोन है और आगे से देखने में भी काफ़ी अच्छा फ़ोन दिख रहा है। और दोस्तों अगर हम फ़ोन के वेट के बारे में बात करें तो फ़ोन की जो वेट है 152 ग्राम वेट दी गई है। इसकी लंबाई चौड़ाई भी काफ़ी अच्छी खासी है इसकी फ़ोन की। और इसमें दोस्तों सबसे मेन बात, इसमें IPS LCD डिस्प्ले दी हुई है। चलिए दोस्तों हम फ़ोन के पीछे कुछ लुक ले लेते हैं। दोस्तों फ़ोन के पीछे ये सबसे ऊपर कैमरा दिया हुआ है जो कि गोल्डन कलर के शायद, हाँ गोल्डन कलर की प्लेटिंग है। उसके बाद देख सकते हो आप दोस्तों ये कैमरा हमारे फ़ोन की पीछे, इसमें सिंगल LED फ्लैश दी हुई है। दोस्तों एक यही दिक्कत है, इसमें डुअल LED फ्लैश नहीं दी हुई है। और उसके बाद दोस्तों हम फ़ोन की पीछे बात करें तो प्रॉक्सिमिटी सेंसर दिया हुआ है, उसके नीचे ओप्पो का लोगो लिखा हुआ है। चलिए दोस्तों फ़ोन के फीचर्स के बारे में और डिटेल में डिस्कस करते हैं। ये आईफोन की तरह नीचे से नोटिफिकेशन पैनल दिया हुआ है और ये फ़ोन की आप लुक एक बार अच्छे से देख लीजिए। चारों तरफ से मैं फ़ोन को लुक को आपको दिखा देता हूँ। चलिए दोस्तों हम फ़ोन के फीचर्स के बारे में डिटेल करते हैं। दोस्तों मैं आपको शुरू से बताता हूँ फ़ोन में क्या क्या दिए हुए हैं। तो दोस्तों फ़ोन की जो वेट है 152 ग्राम की वेट है और इसमें डुअल सिम दिया गया है और IPS LCD डिस्प्ले दी हुई है। इसकी साइज़ जो है 6.0 इंच साइज़ इसकी दी हुई है और ये एंड्रॉइड 7.0 नॉगट पे रन करता है। दोस्तों इसकी जो CPU दी गई है वो ओक्टा कोर CPU दी गई है और माइक्रो SD आप इसकी 256 GB तक बढ़ा सकते हो। दोस्तों इसकी इंटरनल मेमोरी अगर बात करें तो 32 GB इंटरनल दी गई है और 4 GB रैम दिया हुआ है। और दोस्तों इसकी एक दूसरी वेरिएंट भी आती है। दोस्तों फ़ोन की दूसरी वेरिएंट भी आती है जो कि अभी शायद इंडिया में पता नहीं लॉन्च हुआ है कि नहीं हुआ है, जिसकी इंटरनल 64 GB दी हुई है और 6 GB रैम दिया हुआ है। चलिए दोस्तों हम फ़ोन की कैमरा के बारे में बात करते हैं। दोस्तों फ़ोन की प्राइमरी जो कैमरा दिया हुआ है 16 MP दिया हुआ है, HDR फीचर दिए हुए है, जियो टैगिंग दी गई है। और जो इसकी सेकेंडरी कैमरा है वो 20 MP दी हुई है, यानी कि दोस्तों को फ्रंट कैमरा 20 MP का दिया हुआ है। और दोस्तों इसमें वाईफाई भी, ब्लूटूथ वगैरह GPS जो भी आता है वो उसमें दिया हुआ है। 3200 mAh की बैटरी दी गई है और ये 3 कलर में अवेलेबल है जो कि ब्लैक, गोल्ड और रेड में। तो चलिए दोस्तों हम फ़ोन का एक बार कैमरा चेक कर लेते हैं, कैमरा आखिर क्या दिया गया है। तो दोस्तों यार हमारा बैक कैमरा जो कि काफ़ी अच्छी दी गई है, इसमें काफ़ी अच्छी फ़ोटो आ रही है। आप देख सकते हो कितनी अच्छी डिब्बे की फ़ोटो आ रही है। तो दोस्तों हमारा बैक कैमरा। दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो ओप्पो F5 के बारे में। अगर आपको पसंद है तो लाइक और शेयर करना ना भूलें, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। धन्यवाद।